जिस शख्स के गुनाहों पर अल्लाह ताला पर्दा डाल दे तो उसको उनको ज़ाहिर नहीं करना चाहिए उनको अया नहीं करना चाहिए ये इतना बड़ा जुर्म है कि अल्लाह ताला इसको मुआफ़ नहीं करेंगे ये बहुत बड़ा जुर्म है अगर किसी से गुनाह हो गया है अल्लाह ताला ने उसको पर्दा डाल दिया है उस पर्दा डाल दिया है उसको खुफिया रखा है तो वो बंदा उसको ज़ाहिर ना करे लेकिन अगर वो अपना जो है बड़ापन ज़ाहिर करने के लिए मसला रात को उसने गुनाह किया अल्लाह ने पर्दा डाला दिन को वो इफ्शा कर रहा है कि मैंने ऐसे ऐसे ये जुर्म किया या किसी ने किसी पर जुल्म किया उसकी तजलील करने के लिए उसको बड़ा जो है ना वो बढ़ा चढ़ा के बयान करता है तो अल्लाह के नबी फरमाती है ऐसे बदबक़्त को अल्लाह ताली नहीं बख्शेंगे इसके गुनाहों को माफ़ नहीं करेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फरमान का मफहूम ये है कि मेरी उम्मत के जितने भी गुनाहगार हैं उनके गुनाहों को बख्श दिया जाएगा सिवाय उस बदबक के जो अपने गुनाह का प्रचार करता है उसको जाहिर करता है अल्लाह ने उसको छुपाया हुआ था ये उसको जाहिर करके बयान करता है अपनी बड़ा बयान करने के लिए अपनी जुनद जाहिर करने के लिए या किसी और तरीके से क्योंकि ये एक तरह का तकबुर है और अल्लाह को ये पसंद नहीं और ऐसा बंदा बुराई को परवान चढ़ाता है इसलिए यह बंदा इस लिहाज से भी अल्लाह तला को पसंद नहीं है गुनाहगार के गुनाह पे अगर पर्दा पड़ा है तो वो पर्दे में ही अल्लाह से माफी मांग ले उसको जाहिर ना करे जाहिर करना बहुत बड़ा गुनाह है देखे हजरत आदम ने भी शजर ममनवा खाया लेकिन अल्लाह से माफी मांग ली जबकि इबलीस ने सजदा ना किया तो उस पर इतरा गया तकबर किया इसलिए उसको सजा मिली तो एक तरह का ये तकबर ही होता है कि गुनाह करके उसका प्रचार करना एक मुतकब्बिराना सोच की अलामत है इसलिए अल्लाह के नबी सल वसम ने इसकी शदीद मजम्मत फरमाई है अल्लाह हमें गुनाहों से बचने की तोफिका फरमाए और अपनी बारगाह में हमें अपने गुनाहों की मुआफी मांगने की अल्लाह ताला तोहफ़ी कदा फरमाए क्योंकि तौबा करना गुनाहों की मुआफ़ी मांगना ये अल्लाह को बड़ा पसंद है अल्लाह के नबी फरमाते हैं तयब भी कमल जम्बला जो गुनाह से तौबा करता है उसकी ये हालत है कि जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं अल्लाह तला हमने अपनी बारगाह में तोबा करने वाला बनाए क्योंकि वो शख्स जिनके नामा अमाल में तोबा कसर से होगी वो खुश नसीब है अल्लाह हमें उन खुश नसीबों में शामिल फरमाए आमीन या आल ला अमीन अमा